नमस्कार दोस्तों। कभी कभी इंसान रोता नहीं है, पर वो इसलिए नहीं रोता कि उसके पास आंसू नहीं होते, बल्कि वो इसलिए नहीं रोता क्योंकि उसने रोना छोड़ दिया होता है। कुछ लोग आवाज़ नहीं उठाते, शोर नहीं करते, बस हर दिन थोड़ा थोड़ा खुद को समेटते रहते हैं। आज की मेरी ये कविता उन्हीं के लिए है जो चुप रहे पर अंदर से टूटे नहीं। मेरी इस कविता का शीर्षक है मैं चुप रही पर हारी नहीं। तो चलिए सुनते हैं ये कविता। मैं चुप रही। मैं चुप रही क्योंकि हर बार बोलने पर किसी ने मुस्कुरा कर कहा, इतना मत सोचा करो। मैं चुप रही क्योंकि मेरी थकान हमेशा किसी और की परेशानी से कम आंकी गई। मैं चुप रही क्योंकि मुझे सिखाया गया था कि समझौता करना अच्छे इंसान होने की निशानी है। और मैं अच्छी बनती रही। मैं हंसती रही जब अंदर कुछ टूटता रहा, क्योंकि लोगों को मेरा हंसता चेहरा पसंद था, मेरा दर्द नहीं। रातों में मैं खुद से बातें करती थी, क्या मेरी खामोशी मेरी कमजोरी समझ ली गई? क्या मेरा सहना मेरी सहमति बन गया है? कई बार लगा अब बस, अब बस, अब और नहीं। पर हर बार कोई अनदेखी ताकत मुझे अगली सुबह तक ले आई। मैं गिरी, पर इतनी चुपचाप कि किसी को आवाज भी नहीं आई। मैं उठी, पर बिना किसी की तालियों के। मैंने अपने आंसू पोंछे, तकिए में छुपाए, अपने सवाल दिल में दबाए, और दुनिया के सामने मैं फिर से मुस्कुराई, क्योंकि मुझे पता था अगर मैं टूट गई तो कोई मुझे जोड़ने नहीं आएगा। धीरे धीरे मैंने एक बात समझी, हर चुप्पी हार नहीं होती और हर शोर ताकत नहीं होता। कुछ लड़ाइयाँ बिना गवाहों के भी लड़ी जाती हैं और कुछ जीतें बिना जश्न के भी होती हैं। मैंने सबको माफ़ किया, सिवाय उस डर के जो मुझे खुद से दूर रखता था। मैंने खुद से कहा, अब बस, अब अपने आप को और छोटा नहीं करूँगी। आज भी मेरी आवाज़ कांपती है, पर अब मैं बोलती हूँ, और बहुत बोलती हूँ, ज़रूर बोलती हूँ। आज भी डर लगता है, पर अब मैं रुकती नहीं, क्योंकि जो इंसान सब सहकर भी खड़ा रहता है ना, वो कमज़ोर नहीं होता, वो तैयार हो रहा होता है। वो तैयार हो रहा होता है। अब मैं अपनी बात को यहीं रोकती हूँ। ये शब्द मेरे थे, पर एहसास शायद तुम्हारे भी हों। मैं इन्हें तुम्हारे पास यहीं छोड़कर चुपचाप आगे बढ़ रही हूँ, इस भरोसे के साथ कि तुम भी अपने अंदर वही हिम्मत जगा पाओगे, जिसे पहचानने में मुझे इतना लंबा वक्त लगा। अब ये कविता मेरे साथ नहीं, बल्कि तुम्हारे साथ भी है। धन्यवाद।